हेलो फ्रेंड्स, यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। जय श्री राधे राधे। दोस्तों, आज हम आपके लिए एक बहुत महत्वपूर्ण वीडियो लेकर आए हैं। जिन लोगों को बहुत दिनों से खांसी की दिक्कत रही है, बहुत सारी दवाइयां खाकर भी आराम नहीं मिल रहा, वह एक उपाय हमारा बताया हुआ छोटा सा उपाय करके देख लें। आप एक छुहारा लेकर उसकी गुठली निकाल दें और उसमें बराबर मात्रा में काली मिर्च और काला नमक, इन दोनों को उसमें बराबर मात्रा में भर दें और इसके बाद इसको आप आटे की लोई बनाकर उसमें लपेट दें। उसमें लपेट कर इसके बाद आप इसको कंडों की वो अंगारी बनाकर उसके अंदर रख दें। पूरी तरह से चारों तरफ से ढक जाना चाहिए और फिर जब ये बिल्कुल पूरी तरह से जल जाए तब इसको आप आग के अंदर से निकाल लें। इसके बाद आप इसको निकाल कर ठंडा करके पीस लें बारीक बारीक करके। आप चाहें तो शहद में भी चाट सकते हैं, नहीं तो आप थोड़ा थोड़ा वैसे भी इसको लेकर मुंह में चबा सकते हैं। इससे आपकी खांसी में आराम मिल जाएगा। इसको आप कम से कम 15 दिन यूज़ करें लगातार। इससे आपको पूर्णतया राहत मिल जाएगी, खांसी भी आपको कभी तंग नहीं करेगी। आज की वीडियो में दोस्तों इतना ही। अगर हमारी वीडियो आपको पसंद आई तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। जय श्री राधे राधे। फिर मिलेंगे एक नई वीडियो के साथ।